नदी है। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल भारती वेलनेस एंड एंटरटेनमेंट। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं यॉर्निंग करूंगी और मैं एक टीचर में बनूंगी। और जो टीचर पढ़ाते पढ़ाते कैसे यॉर्निंग लेते हैं, उबासी लेते हैं, और चश्मा भी मैंने रखा है, और स्टूडेंट भी बनूंगी कि मैं कॉपी भी लाई हूँ। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे पार्ट 3। रेलगाड़ी में बेहद भीड़ थी, डिब्बे में तिल रखने का भी जगह न थी। इस वर्ष कुंभ का मेला है, अतः लोगों के आने का तांता लगा हुआ। यात्री कुंभ स्नान के लिए चले जा रहे हैं। इस दृश्य को देखकर लगता है कि हमारे राष्ट्र एक है। हम सबको एकता के सूत्र में बांधने वाली कोई कड़ी अवस्था है। हम लोगों का शिविर गंगा नदी है, दूसरी ओर लगा था। हमने दूर से ही शिविर पर फहराता हुआ अपनी नीले रंग का झंडा लगा देखा। अंतर शिविरों पर विभिन्न रंगों का झंडा लगे हुए थे। हमारा झंडा इन सबसे अलग था। तो स्टूडेंट्स, आज हम यहाँ तक हमने पढ़ा, तो नेक्स्ट क्लास में हम बाकी पढ़ेंगे। ओके मैम, मैं अभी क्वेश्चन आंसर लिख रही हूँ। स्काउट की डायरी डायरी हरिद्वार साढ़े 5 बजे साय 5 बजे। हाँ, हम लोग Isha, are you writing? Yes, ma'am. हरिद्वार वो कहाँ गया हरिद्वार? पहुँच गए। नींद आ रही है। अरे यार, कब छुट्टी होगी? स्कूल गए। बहुत ही गाड़ी आता लोगों का
ता हुआ था। यस मैम, कंप्लीट हो गया। और दोस्तों आज की वीडियो में सच में मुझे बहुत उबासी आ रही थी। देखिए मेरे आँख में पानी भी आ गया है, देखिए बहुत आ रही थी दोस्तों। बहुत हंसी भी आ रही थी। तो मुझे तो ये वीडियो करने में दोस्तों बहुत मज़ा आया। आपको कैसी लगी कमेंट कीजिएगा। आपको आशा करती हूँ आपको भी मज़ा आया होगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। तो बहुत जल्द मुलाकात होगी आपसे और भी सुंदर सुंदर वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।